नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स.शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूंगा बेस्ट स्टोरेज वाटर हीटर अंडर 7,000 रुपीज़, 7,000 रुपये से कम कीमत में बढ़िया स्टोरेज वाटर हीटर। दोस्तों, 7,000 रुपये से कम कीमत में अभी एक बढ़िया स्टोरेज वाटर हीटर है क्रॉम्पटन ब्रांड का। क्रॉम्पटन रेगैलियो स्टोरेज वाटर हीटर के 3 वेरिएंट्स अभी अवेलेबल है मार्केट में, 10 लीटर, 15 लीटर एंड 25 लीटर। तो 10 लीटर वाली वेरिएंट की कीमत है अभी मार्केट में 5,500 रुपये, 15 लीटर वाली वेरिएंट की कीमत है अभी मार्केट में 5,900 रुपये और 25 लीटर वाली वेरिएंट की कीमत है अभी मार्केट में 6,900 रुपये। दोस्तों, क्रॉम्पटन रेगैलियो स्टोरेज वाटर हीटर मॉडल के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए गैजेट्स.शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहां आपको इस बढ़िया स्टोरेज वाटर हीटर मॉडल का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं क्रॉम्पटन रेगैलियो स्टोरेज वाटर हीटर मॉडल के खास टेक्निकल फीचर्स। शुरुआत करते हैं इसके की फीचर्स एंड फंक्शन से। क्रॉम्पटन ब्रांड का यह बढ़िया स्टोरेज वाटर हीटर पानी को तुरंत गर्म करता है क्योंकि इसमें दिया गया है 2000 वाट का हीटिंग सिस्टम। और इसका हीटिंग सिस्टम ज़्यादा हीट जनरेट करेगा, लेकिन इसका पावर कंजम्पशन काफ़ी कम होगा क्योंकि उसको मिला है B5 स्टार रेटिंग। इस स्टोरेज वाटर हीटर का टेम्परेचर रेंज है 25 डिग्री सेल्सियस से 75 डिग्री सेल्सियस के बीच, यानी कि मिनिमम टेम्परेचर होगा 25 डिग्री सेल्सियस और मैक्सिमम टेम्परेचर होगा 75 डिग्री सेल्सियस। और इस वाटर हीटर में 25 लीटर पानी को 45 डिग्री सेल्सियस के तापमान तक पहुंचने में वक्त लगेगा सिर्फ 10 मिनट। तो इतना फास्ट है यह स्टोरेज वाटर हीटर, आपको बहुत ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा गर्म पानी के लिए। और इस स्टोरेज वाटर हीटर का प्रेशर रेटिंग है 8 बार, तो यह एक्सट्रीम प्रेशर में भी काम कर सकता है और इसीलिए यह परफेक्ट है ऐसे फ्लैट के लिए भी जो हाई-राइज बिल्डिंग में लोकेटेड है। तो दोस्तों, अब जानते हैं क्रॉम्पटन रेगैलियो स्टोरेज वाटर हीटर के बिल्ड फीचर्स। इसका बाहरी बॉडी बना हुआ है प्लास्टिक में जो कि रस्ट फ्री है। वहीं इसका इनर टैंक बना हुआ है मेटल का और इसके इनर टैंक के अंदर वाले भाग में किया गया है ग्लास लाइन कोटिंग, ताकि वह पानी के संपर्क में नहीं आए और उस पर जंग नहीं लगे। टेम्परेचर को सेट करने के लिए इसमें दिया गया है टेम्परेचर कंट्रोल नॉब, तो एक बार पानी गर्म होने के बाद काफ़ी देर तक गर्म बना रहे तो हीट रिटेंशन के लिए इसमें किया गया है PUF इंस्टॉलेशन। क्रॉम्पटन ब्रांड की तरफ से मिलेगी 5 साल की वारंटी इसके टैंक पर, 2 साल की वारंटी पूरी यूनिट पर और साथ ही फ्री इंस्टॉलेशन। तो दोस्तों, अब जानते हैं क्रॉम्पटन रेगैलियो स्टोरेज वाटर हीटर के सेफ्टी फीचर्स। इसमें दिया गया है एडवांस 3 लेवल सेफ्टी, जिसमें शामिल है ओवरहीट प्रोटेक्शन। साथ ही इसमें दिया गया है स्टैंड बाय ऑटो पावर कट ऑफ, यानी कि अगर आप पावर ऑन करके भूल जाते हैं और बहुत देर तक इस स्टोरेज वाटर हीटर का इस्तेमाल नहीं होता है तो स्टैंड बाय मोड में इसका पावर अपने आप कट जाएगा। दोस्तों, क्रॉम्पटन रेगैलियो स्टोरेज वाटर हीटर का एक सिस्टर मॉडल है क्रॉम्पटन अमिका और ये दोनों वाटर हीटर मॉडल 3 स्टोरेज कैपेसिटी में अवेलेबल है, जो कि है 10 लीटर, 15 लीटर एंड 25 लीटर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इन दोनों मॉडल की सभी वेरिएंट्स का कीमत लगभग एक समान है। तो फिर अंतर क्या है? क्रॉम्पटन अमिका स्टोरेज वाटर हीटर का बॉडी बना हुआ है मेटल में, वहीं क्रॉम्पटन रेगैलियो स्टोरेज वाटर हीटर का बॉडी बना हुआ है प्लास्टिक में। लेकिन अमिका 2018 का मॉडल है और रेगैलियो 2019 का मॉडल है। क्रॉम्पटन अमिका 2018 की मॉडल है तो इसका BE रेटिंग भी 2018 का होगा, जो कि है 5 स्टार। क्रॉम्पटन रेगैलियो 2019 का मॉडल है तो इसका BE रेटिंग है 5 स्टार, जो कि 2019 का है। तो अमिका मॉडल का साल 2018 का 5 स्टार एनर्जी रेटिंग साल 2019 में हो चुका है 3 स्टार के बराबर। तो इस प्रकार अगर देखें तो वर्तमान समय में क्रॉम्पटन अमिका वाटर हीटर का एनर्जी रेटिंग है BE 3 स्टार 2019 और क्रॉम्पटन रेगैलियो स्टोरेज वाटर हीटर का एनर्जी रेटिंग है BE 5 स्टार 2019। तो इन टर्म्स ऑफ एनर्जी सेविंग क्रॉम्पटन रेगैलियो ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है कंपेयर टू क्रॉम्पटन अमिका। क्रॉम्पटन रेगैलियो स्टोरेज वाटर हीटर के तीनों वेरिएंट 10 लीटर, 15 लीटर एंड 25 लीटर कम बिजली खपत करेगा और जल्दी पानी गर्म करेगा सिमिलर कैपेसिटी वाले क्रॉम्पटन अमिका स्टोरेज वाटर हीटर वेरिएंट के तुलना में। तो इन दोनों मॉडल में सबसे बढ़िया विकल्प होगा क्रॉम्पटन रेगैलियो, जो कि क्रॉम्पटन ब्रांड का लेटेस्ट स्टोरेज वाटर हीटर है मार्केट में। दोस्तों, क्रॉम्पटन ब्रांड के इन दोनों बढ़िया लेटेस्ट एंड बेस्ट सेलिंग स्टोरेज वाटर हीटर मॉडल को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों, अगर आपको यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।